Then I would request our chairman sir to please give bouquet to Dr. Surikant Tripathi, who is a member of our member of academic council also. I would request to give bouquet to a round of applause. Then I would request our chairman sir to please give bouquet to our guest of honor for the very much sir. And we are blessed with your presence. Sir, and I hope you will keep on coming to our college and give away your blessings. First, the chief guest of the evening, Professor Dr. Dinesh Sharmaji and Dr. Surikant Tripathi. Ram Nivas from PGDM. I will request Ram Nivas from PGDM. Still in Kerem for boys. Nile from BCom first year. Nile from BCom first year. Then chess girls gold medal Pratishtha Raj. Pratishtha Raj. Then gold medal in carom Divya from BCom. I would request Mr. N.K. Agarwal to please come on stage. N.K. Agarwal, Divya Pradhan from BCom first year for gold in girls. Then gold in bench press. Akshay Thapa from BCom. Shailesh Singh from BCom honors first. Shailesh Singh from BCom honors first. Table tennis girls gold. Jaya Rathor. Jaya Rathor. I would request Rita Mittal ji agar hain to aap please stage pe aa jaye. Rita Mittal, please come on stage. Jaya Rathor. TT Gold. We have already given the prizes in the silver and bronze medal. We are just giving away the gold medals. Now the gold for the volleyball team. It goes to BCom. A big round of applause for BCom. Saurabh Kumar, Rishi Yadav, Nilay Gupta, Shardul Pratap, Akshay Thapa. किराने सब एक साथ ग्रुपिंग करा दो एक साथ ग्रुपिंग करा ठीक है हम बताएं बैठेंगे बच्चे पूरी आते हैं वही तो A good couplet for the winning team. गम न कर जिंदगी बहुत बड़ी है. गम न कर जिंदगी बहुत बड़ी है. चाहत की महफिल के लिए सजी है. गम न कर जिंदगी बहुत बड़ी है. सिंह हमीदुल्ला ऋषभ रोनाल्ड अविलव लस्तोगी शैलेश सिंह सुशांत दास मयंक दुबे एंड यश प्लीज कम फास्ट. आई वुड रिक्वेस्ट मिस्टर राजेंद्र प्रसाद अग्रवाल टू प्लीज कम ऑन स्टेज. राजेंद्र प्रसाद अग्रवाल एंड डॉक्टर प्रदीप अग्रवाल प्लीज कम ऑन स्टेज टू गिव द प्राइजेस टू द स्टूडेंट्स टू द विनर्स ऑफ द क्रिकेट गोल्ड मेडल. इसलिए आगे नहीं जा रहे हैं ना. आगे बहुत है. अ कंप्लेंट फॉर दी क्रिकेट टीम. हवाओं से कह दो कि अपनी औकात में रहे. ऑफ द क्रिकेट टीम फॉर बीकॉम ऑनर्स. सर नीचे बैठ जाओ. नीचे बैठ Silver went to PGDM, silver went to BCom, and gold went to BCom honors. Then we had Antarshadi competition in which bronze in photography, gold to Jayaman Dev of BGMC, and silver to Pranjal Dixit.
Selvan to Pranjal Dixit. Then chart presentation. Goal to Mr. Alok Singh of BCom. Alok Singh. Stage. Now with the final trophies among the various courses. Now we have best player female. Then we have best player male, and it goes to Mustaq Siddiqui of BBMC second year. Awaited best batch trophy. Can I have the best batch trophy? It will be given by the chief guest. Jiski awaaz zor se aayi trophies ki BBMC. With 110 points, PGDM with 370 points, BJMC with 390 points, and there are two courses left out. Acha awaaz laga de, BCom honors, BCom. Okay, the trophy goes to BCom honors with 10 minutes. So I request the coordinator of the BCom honors, Suman Kundi, to please come on. Coordinator of BCom honors, Suman Kundi. So three cheers for BCom honors. Hip hip. Hip hip. Hip hip. Thank you, and thank you, Dinesh. Okay. The trophy photography will be done later on. हमें मालूम है सर कि आपकी व्यवस्था बिल्कुल सुनेंगे सर. Okay. डॉक्टर सुल्तान जी, मित्तल साहब, लाखा साहब, डॉक्टर गोयल साहब, इस कॉलेज के चेयरमैन अग्रवाल साहब, लोकेश जी और उपस्थित सभी अध्यापकगण, प्यारे बच्चों, आप सोच रहे हैं इतने अच्छे कार्यक्रम के बीच में भाषण क्यों कराया जा रहा है. मैं भी पढ़ता था, और पढ़ने में जब एनुअल प्रोग्राम होता, एनुअल फंक्शन होता था, तो भगवान से प्रार्थना यही होती थी कि जब एनुअल फंक्शन खत्म हो जाए तब कोई आए, और जब कोई मंच पर आता था तो कोई दिखता नहीं था. लेकिन आज आप लोग बहुत अच्छा कार्यक्रम कर रहे थे. मैं बहुत लंबा नहीं कहूँगा. मुझे याद है कि बचपन में, आज से 20 साल पहले, 25 साल पहले, जब बच्चा छोटा होता था तो माँ बोलती थी कि चंदा मामा आएंगे, चुप हो जाओ, चंदा मामा खिलौना होगा. आज अगर बच्चे से बोलो कि चंदा मामा आएंगे, शायद साल भर का, दो साल का बच्चा बोलना सीखता हो, बोलेगा गलत बोल रहे हो. वहां पर तो कॉलोनी बन रही. समय का परिवर्तन हुआ. आज मैंने राज कपूर को नाचते हुए देखा. अगर 1950 वाले राज कपूर आज 2015 में आते तो निश्चित रूप से उनकी भूमिका बदल जाती. ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि परिवर्तन के साथ लोगों ने अपनी प्रतिभाओं को निखारा है, उसके रास्ते अलग किए हैं. भारतवर्ष एक ऐसा देश बना है जिसके बारे में यह कहा जाता है कि 2020 में दुनिया की जो तीन बड़ी शक्ति होंगी उसमें एक नाम भारत का होगा. और ये इसलिए कहा जा रहा है कि भारतवर्ष के बच्चे जब दुनिया के तमाम देशों में जाते हैं तो उनकी प्रतिभा का लोहा दुनिया के तमाम देश के लोग मानते हैं. मैंने कई देशों में जाने का मुझे अवसर मिला, और मैंने अलग अलग जगहों पर देखा कि अमेरिका ऐसे देश में लगभग 27% डॉक्टर जो है वो हिंदुस्तान के, वहां पर 22% जो इंजीनियर्स है वो हिंदुस्तान के,
लगभग 19% जो टीचर्स हैं वो हिंदुस्तान के पढ़ा रहे हैं, दुनिया के दूसरे देश हिंदुस्तान से सीख रहे हैं। और आज समय के बदलाव के साथ हम तमाम चीज अमेरिका की और लंदन की और विभिन्न देशों की सीखने की कोशिश करते हैं। समय का परिवर्तन है, यहाँ के बच्चों ने अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन किया और मुझे तो याद आता है क्योंकि हम लोग उस परंपरा से आए कि जो आज के बदलते स्वरूप में भी लगा नहीं, कभी विद्यार्थी था, कब टीचर बन गया, यूनिवर्सिटी में पढ़ा, कॉमर्स में मैं भी बीकॉम में पढ़ा, एमकॉम में पढ़ा, डीजीए डीजीए पीएचडी सब कॉमर्स से ही किया। अब कॉमर्स के बच्चों को जब देख रहा था तो मैं सोचा मैं बीकॉम में होता तो क्या करता, तब मुझे यही याद आ रहा वही उसी तरह करता जैसे राज कपूर पहले करते थे। और आज का राज कपूर जो आज का कर रहा है, लोकेश जी मेरे साथ पढ़े थे जानते हैं, उस समय का परिवर्तन था कि टीचर बगल में खड़ा हो जाता था तो हम लोग बड़ा सहम से जाते थे, एके सेन साहब गुप्ता साहब गुजर जाते थे तो लगता था कि बिल्कुल ठहर जाना है। समय के परिवर्तन के साथ बच्चों का जो प्रतिभा है उसको हम लोगों ने खोजा। मैं इस इंस्टीट्यूट के उनको बहुत बधाई दूंगा कि बच्चों में हर चाहे पढ़ने की प्रतिभा हो, चाहे उनके अंदर गीत और संगीत का हो, एक स्वच्छंद वातावरण में बड़े अच्छी तरीके से कॉन्फिडेंस, जब आईएएस और पीसीएस में जाइए तो आपका पहला और कुछ नहीं आपका कॉन्फिडेंस देखा जाता है। बच्चों को जब मैं देख रहा था डांस कर रहे थे तो उनका कॉन्फिडेंस देखने वाला था। वैसे समय बदला इसलिए मैं अपने को नहीं कहूँगा कि एक बार मैं एक मित्र के वहाँ गया और मित्र के वहाँ पहुँचा तो बड़ा ललायित थे कि जब मैं पर्यटन का चेयरमैन बना, मिनिस्टर का दर्जा मिला तो उनको लगा कि मैं इनको बुलाऊँ, दिनेश जी को बुलाऊँ। उन्होंने कहा कि डॉक्टर साहब आप मेरे घर पे खाने पे आए। मैं खाने को पहुंचा, जब खाने को पहुंचा तो मेरे साथ में एक एक वहाँ पर बीएचयू के प्राध्यापक थे, धोती कुर्ता पहने थे, मैं पैजामा कुर्ता पहने था, टीका लगाया था। और मेरे साथ में एक तीसरे व्यक्ति गए जो हमारे स्टाफ में थे, वो टाई वाई लगा के गए। हम तीनों जने पहुंचे अपने चौथे मित्र के वहाँ पहुंचे, उन्होंने कहा बेटा दो अंकल आए, अंकल को नमस्ते नहीं किया तो उसने हम दोनों की तरफ नहीं देखा, उन्होंने बुलाया मुझे था मेरी तरफ नहीं देखा और साथ में बीएचयू के प्रोफेसर थे उनकी तरफ नहीं देखा, जो टाई लगाए हुए हमारे वहाँ के क्लर्कल स्टाफ के एक मेरे और परिचित थे उनको देख के बोला अंकल गुड मॉर्निंग। उन्होंने बेटा ये भी अंकल है, बोले ये अंकल नहीं पंडित जी हैं, टीका लगाओगे धोती पहनोगे तो आप पंडित जी बन जाओगे। ये बदले हुए समय के विभिन्न रूप होते हैं, लेकिन आप सबको मैं शुभकामना दूंगा कि आप इन सारे वातावरण में सब कुछ सीखिए, अपने आप की जो संस्कृत और जो पुराना इतिहास उसको भी अध्ययन कीजिए और भविष्य के आने वाले समय को भी देखिए। तीन चीज केवल याद रखिए, जो डिजायर आप में इच्छा शक्ति होना चाहिए कि मुझे करना क्या है, डिसीजन आपको डिसीजन लेने में बहुत देर नहीं करना चाहिए, अपने अंदर में कॉन्फिडेंस होना चाहिए डिसीजन लेने का, और तीसरा डिटर्मिनेशन आपका समर्पण होना चाहिए कि जिस काम को मैंने निश्चय किया है वो मेरा काम हमको कर रहना है। ये सारी शुभकामनाएं हैं आप सबको कि आप इन तीनों में महारत हासिल करके आगे बढ़ेंगे, जिस तरह अन्य कल्चरल एक्टिविटीज में हैं पढ़ाई के क्षेत्र में भी आपका नाम रोशन हो, मेरी शुभकामनाएं हैं। आने वाला समय केवल मैनेजमेंट का कॉमर्स का है, पहले बच्चा डॉक्टर बने इसलिए लोग खुश होते थे, अब आजकल हमारा अच्छा मल्टीनेशनल जाने वाला मैनेजमेंट का मैनेजर कैसे बनेगा इसके लिए लोग देखते हैं। अपॉर्चुनिटीज आपका रास्ता देख रही है, केवल आपके अंतर विश्वास की जरूरत है। मेरी शुभकामनाएं यहाँ के मैनेजमेंट को है कि आपने अपने इंस्टीट्यूट को इतना अच्छा बनाया है। मैंने नाम बहुत सुना था अग्रवाल साहब से बैठ के, एक दिन बहुत बड़ी चर्चा हुई थी मेरी, लेकिन आपके निश्चित रूप में मुझे लगा कि कॉलेज में आनंद जी जब इसका संचालन कर रहे थे तो मुझे अच्छा लग रहा था कि आपके कॉलेज में प्रतिभाओं की कमी नहीं है। शुभकामनाएं कि आपने मुझे बुलाया, धन्यवाद कि आपके आने का अवसर मिला।